काली परछाई। उस रात के बाद मैं कई दिनों तक सो न सका। हर सपना उसी पुराने पुल पर जाकर रुकता था। आंखें बंद करता तो वही काली परछाई धीरे धीरे मेरी ओर बढ़ती दिखाई देती। मैंने लोगों से उस पुल के बारे में पूछा, मगर हर कोई बात बदल देता। कुछ देर चुप रहने के बाद बस इतना कहता, रात होने से पहले वहां से लौट आना। लेकिन डर से बड़ा था मेरा सवाल। एक रात मैं फिर उसी पुल पर पहुंचा। आसमान में बिजली चमकी और चारों ओर घना कोहरा फैल गया। पुल के बीचों बीच वही पुरानी लालटें फिर जल उठी। उसकी पीली रोशनी में एक लंबी काली परछाई दिखाई दी। इस बार वो भागी नहीं, वो बस खड़ी रही, जैसे मेरा इंतजार कर रही हो। मैंने हिम्मत करके एक कदम आगे बढ़ाया। उसी पल हवा तेज चलने लगी और नदी का शांत पानी अचानक लहरों से भर गया। दूर कहीं घंटी की आवाज गूंजी, 1 2 3। हर आवाज के साथ वो परछाई और पास आती गई। मैंने आंखें बंद कर ली, जब दोबारा खोली तो सामने कोई नहीं था। लेकिन जमीन पर गीले पैरों के निशान बने हुए थे, जो सीधे मेरी तरफ आकर अचानक वहीं खत्म हो गए। मैंने कांपते हाथों से पीछे मुड़ कर देखा। पुल खाली था, न लालटें न परछाई। तभी हवा के साथ एक धीमी सी फुसफुसाहट सुनाई दी। अभी कहानी खत्म नहीं हुई। मैं तेजी से वहां से निकल आया, लेकिन उस रात के बाद हर बार जब आईने में अपना चेहरा देखता हूं तो एक पल के लिए ऐसा लगता है मेरे पीछे कोई और भी खड़ा है। जारी रहेगा। जारी रहेगा। काली परछाई। उस रात के बाद मैं कई दिनों तक सो न सका। हर सपना उसी पुराने पुल पर जाकर रुकता था। आंखें बंद करता तो वही काली परछाई धीरे धीरे मेरी ओर बढ़ती दिखाई देती। मैंने लोगों से उस पुल के बारे में पूछा, मगर हर कोई बात बदल देता। कुछ देर चुप रहने के बाद बस इतना कहता, रात होने से पहले वहां से लौट आना। लेकिन डर से बड़ा था मेरा सवाल।
एक रात मैं फिर उसी पुल पर पहुंचा। आसमान में बिजली चमकी और चारों ओर घना कोहरा फैल गया। पुल के बीचों बीच वही पुरानी लालटें फिर जल उठी। उसकी पीली रोशनी में एक लंबी काली परछाई दिखाई दी। इस बार वो भागी नहीं, वो बस खड़ी रही, जैसे मेरा इंतजार कर रही हो। मैंने हिम्मत करके एक कदम आगे बढ़ाया। उसी पल हवा तेज चलने लगी और नदी का शांत पानी अचानक लहरों से भर गया। दूर कहीं घंटी की आवाज गूंजी, 1 2 3। हर आवाज के साथ वो परछाई और पास आती गई। मैंने आंखें बंद कर ली, जब दोबारा खोली तो सामने कोई नहीं था। लेकिन जमीन पर गीले पैरों के निशान बने हुए थे, जो सीधे मेरी तरफ आकर अच्छा